तो गाइस देखिए ये है मेरा जेब्रोनिक का स्पीकर और काफ़ी बढ़िया लग रहा है और इसकी साउंड क्वालिटी भी काफ़ी बढ़िया है। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। और आज के ब्लॉग में अनबॉक्सिंग करने वाला हूं जेब्रोनिक का स्पीकर का। और अनबॉक्सिंग करूंगा और आपको बताऊंगा उसके अंदर म्यूजिक कैसा है और थोड़ा बहुत अपना रिव्यू भी बताऊंगा, क्योंकि उसे मैं प्ले करके आपको सुनाने वाला हूं कैसा आवाज़ है उसका। और मैं आपको बता दूं कि ये जेब्रोनिक का स्पीकर है जो कि काफ़ी अच्छा रहता है और मतलब कहीं भी कोई प्रोग्राम हो उसके लिए काफ़ी बढ़िया रहता है। तो इस वीडियो में उसकी अनबॉक्सिंग करूंगा जेब्रोनिक स्पीकर की और उसके कुछ फीचर्स भी बताऊंगा आपको। तो गाइज ये देखिए, ये हमारा म्यूजिक सिस्टम जो कि जेब्रोनिक्स का है 4.1 स्पीकर। तो इसे करते हैं अब अनबॉक्स। तो अनबॉक्स करके दिखाते हैं कैसा है अंदर से। तो अब इसे खोलते हैं। तो पहले यहाँ से तेल को हटा देते हैं इसका। खोलने के बाद सबसे पहले हमें ये देखने को मिलता है ऐसे, जो कि कवर्ड है। काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि अक्सर क्या होता है लाने ले जाने में ये लग के टूट भी जाते हैं। तो इसमें से निकालते हैं क्या क्या है इसके अंदर, निकाल के साइड रखते हैं अभी। तो इसके अंदर इसके ये 4 सेट हैं जो इसके आते हैं। 4.1 का मतलब ये है कि एक सिस्टम के संग 4 स्पीकर दिया होगा। तो ये इसका रिमोट है, ये कनेक्ट करने के लिए है वायर। तो पहले तो और इसे अच्छे से खोल देते हैं। इसके नीचे है इसका ये, तो इसे पहले हम निकाल देते हैं। तो गाइस सब चीज़ मैंने निकाल दिया है और निकालने के बाद इसके अंदर का पिन्नी उन्नी खोल देते हैं। और ये देखिए, ये होता है जस्ट ऐसे, और ये इसके संग सब कनेक्ट होएगा। ये है ऐसे, सबके हटा देते हैं। और इसके बाद मैं कनेक्ट करके बजा कर दिखाऊंगा आपको साउंड कैसा है इसका, क्योंकि मैंने सुना है कि इसका जो स्पीकर होता है तो काफ़ी बढ़िया होता है साउंड में भी, और क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी लगती है इसकी। तो गाइस ये देखिए, अनबॉक्स होने के बाद ये ऐसा लग रहा है पूरा सिस्टम। अभी ये कनेक्ट नहीं किया है एक दूसरे से, सब अभी कनेक्ट करके आपको बजा के दिखाऊंगा कैसा लगेगा, साउंड क्वालिटी कैसी है, सब दिखाने वाला हूँ। तो चलिए चलते हैं, पहले इसे कनेक्ट करते हैं। तो गाइस देखिए अब हम इसे कनेक्ट कर लेंगे और कनेक्ट करने के बाद इसका साउंड क्वालिटी सुनेंगे कैसा है। तो ये देखिए ये हमने लगा दिए इसके ये वायर जो कनेक्ट करना है। तो गाइस ये देखिए सब लग गया है। अब क्या करेंगे, अब इससे ढंग से कर रख देते हैं जिससे कि ये गिरे उरे नहीं। तो गाइस देखिए अब ये कनेक्ट हो गया है। अब हम इसे लगाते हैं बोर्ड में और इसके अभी देखते हैं क्या क्या है इसके अंदर। ये देखिए अब तो कनेक्ट हो गया। अब इसमें गाना बजा के देखते हैं। तो गाइस जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा, मैंने आपको जेब्रोनिक स्पीकर के फीचर के बारे में बताया और उसकी म्यूजिक क्वालिटी भी मैंने सुनाया, साउंड क्वालिटी कि कैसा साउंड है और कैसी म्यूजिक को वो प्ले कर रहा है। बाकी मेरे को ओवरऑल सही लगा है और आने वाले टाइम में इसके मैं यूज करूँगा तो इसका रिव्यू भी देने वाला हूँ कि कैसा रहा स्पीकर और
क्या क्या उसके अंदर क्वालिटी क्या क्या है और बढ़िया चल रहा है नहीं चल रहा, क्योंकि एक दिन में कुछ पता नहीं चल पाता है, पर एक दिन जरूर पता चलता है। तो इसके लिए मैं कहना चाहता हूँ कि जेब्रोनिक का स्पीकर बढ़िया है। अभी अनबॉक्स कर लिया और साउंड क्वालिटी मेरे को सही लगी। बाकी इसकी रिव्यू वीडियो भी डालने वाला हूँ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ऐसे नए नए कंटेंट मैं आगे भी लाता रहूँगा। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, मिलता है आपको नेक्स्ट ब्लॉग में।